गाइस मुझे कोल्ड हो गया था तो मैं ये वाली मशीन लेके आया, तो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। इसकी कोई फेंको उसको। और इसके अंदर हम पानी भर सकते हैं। ये पानी भरने का है। अगर आपको कोल्ड, खांसी, जुकाम, ठंड लग गई तो आप इसका भी यूज़ कर सकते हो। और इसके साथ ये भी दिया है। और इसके साथ आप इससे फेस भी कर सकते हो ऐसे। तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब ठोक के जाना, लाइक ठोक के जाना।